back with some breaking news coming in. Bulldozer action on Rajasthan suspended police officials. The bulldozer runs on the suspended ASP Divya Mittal's resort. And this is removal of encroachment with bulldozers in the Nature Hills Palace Resort, which is located about 20 kilometers from Udaipur. The total land is 52,104 square feet. And the IAS official, Divya Mittal, had gotten approval for construction of just 5,000 square feet, and despite that there has been construction of much more that has been done. It is illegal encroachment based on which now the government is taking action. My colleague Bhavar is joining us on the broadcast with the details. Bhavar, we've seen this kind of action in Uttar Pradesh, and now we're seeing in Rajasthan as well bulldozer action on the encroachments. Take us through the details. देखिए, दिव्या मित्तल आरपीएस अधिकारी हैं राजस्थान पुलिस सेवा की, और ये एसओजी अजमेर में पोस्टेड थी। उसी दौरान एक एनडीपीएस के एक्ट के तहत एक ड्रग मामले में आरोपी से इन्होंने 2 करोड़ रुपए की मांग की थी, और उस 2 करोड़ रुपए की मांग के चलते उन्हें एसीबी ने ट्रैप करते हुए गिरफ्तार कर लिया था, जिसमें दिव्या मित्तल और उनका जो सहयोगी था सुमित कुमार, ये 2 लोग इसमें आरोपी बने थे। दिव्या मित्तल अभी भी जेल में है, और उन्होंने एक फार्म हाउस बना रखा है रिजॉर्ट टाइप, जो उदयपुर से 20 किलोमीटर दूर है, और वहां जो परमिशन थी 5,000 स्क्वायर फीट के आसपास की, लेकिन उन्होंने जस्ट डबल के लगभग वहां पर उसमें अतिक्रमण कर रखा था। लिहाजा पीला पंजा चला है। यूआईटी उदयपुर ने वहां पर कार्रवाई करते हुए उसे ध्वस्त किया है। देर रात टीम ने वहां कार्रवाई की है, और अभी भी लगातार वहां से मलबा हटाने की कार्रवाई जारी है। चूंकि पहले ही नोटिस दिया गया था, लेकिन नोटिस के बाद भी उसको खाली नहीं किया गया, लिहाजा अब ये कार्रवाई अमल में लाई गई है। जी, Okay, all right. So this is a bulldozer action that is taking place, but also details of the resort, Bhavar, permission being granted only for 5,000 square feet. लेकिन जो details अभी आ रहे हैं, it's a very luxurious resort that had been made, 36 luxury rooms, a pool, a party line. All of this was part of the resort. Any detail also coming in on who are the officials who are responsible? Any action that is being taken against them? देखिए, जिस तरीके से ये डिटेल सामने आ रही है कि लगभग 36 लग्जरी रूम वहां पर हैं। उसके अलावा ओपन एरिया है जो गार्डन के रूप में पार्टी के लिए इस्तेमाल होता था। उसके अलावा पूल्स हैं, और काफ़ी सारी ऐसी सुविधाएं हैं जो बहुत अत्याधुनिक हैं, और लगातार वहां कमर्शियल यूज उसका हो रहा था, जबकि कमर्शियल यूज करने की उसमें परमिशन नहीं थी। ये बात भी सामने आ रही है।